Hi guys, today we have Naresh Agrawal and he got selected for the NMIMS Navi Mumbai campus and waitlisted for the NMIMS Mumbai campus. So we'll talk with Naresh, understand his preparation strategy and obviously जो मेजर क्वेश्चन सबका होता है कि मैथ्स कैसे प्रिपेयर किया तो वो भी अपन डिस्कस करेंगे. सो पॉडकास्ट सीरीज विल बी कीप ऑन कमिंग फर्दर आल्सो, सो बी कनेक्टेड विद द चैनल. सो लेट्स गो टू द नरेश एंड टॉक विद हिम. हाय नरेश. Hi sir, how are you? I'm fine. What about you? I'm also fine. I'm also feeling very good about you that you got NMIMS campus. But थोड़ा दिल में दर्द है कि भाई मुंबई नहीं हुआ, नई मुंबई हुआ. वो दर्द है. ठीक है, कोई नहीं, अभी वेटलिस्टेड हो. So mostly let's hope for the best. Although we got the Navi Mumbai campus, अगर मुंबई में हो गया तो और भी अच्छा है. So let's wait for the further. Second. Result, yeah, further rounds. Okay, there is so brief about yourself and then we'll ask the further question. Yeah, I am Naresh. My name is Naresh Agarwal. Like I am okay. From Mumbai. I took science in 11th and 12th, so but after then I changed my mind. Okay, mind changed kiya then? Like I started to decide to do BBA. Okay. So I gave NPAT and my result was around 3745, my merit number. Okay. In which selected for Navi Mumbai campus. Okay. Shortlisted for Navi Mumbai campus, waitlisted for Navi Mumbai campus. Selected for Navi Mumbai. Shortlisted. Yes. Yes, yeah. Okay. Okay. So tell me about your schooling, your academic background. And as you mentioned that you are a science student. So which school and your parents' details, parents ke baare mein batao, thoda bahut agar. Like my school name was, I did schooling in 11th and 12th, which was BK Gadia Junior College of Science. Okay. Yeah, which is in Malad. Okay. And my parents, my dad has a business and my mom is a housewife. So dad business mein isliye BBA karna hai, apne ko bhi business mein jana hai, management mein jana hai. Sahi hai. Full complete planning ke sath chal rahe hai apan. Sahi. Just kidding. Okay. So when you started your NPAT preparation and the other BBA entrance preparation and yeah. So just I started 1 month before, like NPAT. I started 1 month before. I decided a bit late, so that's why my rank was like around 3,700. Okay. If I've done 2 months or 3 months before, I would able to score around 1,500 or 1,000. Mumbai mil jata apne ko, wait list nahi karna padta. Yes. And my main focus was English and general reasoning. Okay. Yeah, okay. Okay. Maine zyada dhyan nahi diya. Okay. Because of science rent, to bhai math to acha ho gaya apna. और ज्यादा टाइम भी नहीं मिलता NPAT में. राइट राइट. आई मीन यू डोंट गेट मच टाइम बेसिकली टू सॉल्व वन क्वेश्चन, लेस देन 40 सेकंड का टाइम अप्रोक्सिमेट. वही वही, तो इसलिए मैंने ट्राई किया दोनों, दो सेक्शन में अच्छा करना है और मैथ पे तुक्का तुक्का कर देना है. सो रियली यू हैव डन दिस तुक्का एंड आल्सो. सही में सबको एडवाइस कर रहा हूँ, बिल्कुल मत करना. डोंट गो फॉर एनी काइंड ऑफ अ तुक्का सॉर्ट ऑफ अ थिंग. एंट्रेंस एग्जाम है जो टाइम बहुत कम था इसलिए. अच्छा अच्छा. ओके. और इसमें नेगेटिव नहीं है तो अच्छा है. हाँ, नेगेटिव नहीं है, बट या तुक्का मटका नॉट एडवाइजेबल. स्मार्ट गेस इज एडवाइजेबल. यस या वो उसके लिए जाना मत, पर वो मैंने किया था वैसा. ओके. सो टेल मी व्हेन यू गॉट टू नो अबाउट मैन्युअर, आपने कब ज्वाइन किया एंड व्हेन यू स्टार्टेड योर दिस रिग्रेस प्रिपरेशन. मैन्युअर मैंने एक YouTube वीडियो पे देखा था, हर्षित है ना. हाँ हाँ, उसके वीडियो पे देखा था मैंने. ओके. तो वहां से मैंने ज्वाइन किया था फिर. ओके ओके. एंड देखे फिर मैंने ज्वाइन किया. ओके ओके. सो हाउ वाज योर डेली रूटीन इन टर्म्स ऑफ द प्रिपरेशन. लाइक डेली तो मुझे करना था, मेन फोकस मेरा रीजनिंग था, तो मैं ज्यादा टाइम उस पे देता था, फिर थोड़ा टाइम इंग्लिश पे, फिर थोड़ा मैथ्स पे. और मैथ्स में क्या है, चार पांच टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिसके बहुत सारे सवाल आते हैं, मतलब मिनिमम 3-4 क्वेश्चंस आते हैं. ओके. तो मोस्टली वही करके जाना पहले, लाइक सीक्वेंस एंड सीरीज हो गया, फिर वो हो गया अरिथमेटिक टाइप के क्वेश्चंस हो गए आपके. हाँ, अरिथमेटिक, फिर कहा जाता है थोड़ा सा अल्जेब्रा टाइप के क्वेश्चन, नंबर सिस्टम टाइप. अल्जेब्रा, फिर वो फंक्शन बोल रहे हो. हाँ, फंक्शंस भी आता है, क्वाड्रेटिक वगैरह सब, ये सब मेन. फिर ट्रिग्नोमेट्री. सब इम्पोर्टेंट है. दिस इज फॉर द मैथ्स. व्हाट अबाउट द इंग्लिश. इंग्लिश के लिए आई डिडंट प्रिपेयर मच, बट या फॉर 10 डेज ऑलमोस्ट लाइक मैंने किया था सब सब प्रिपरेशन. 10 डेज में हो गई थी. नहीं, इंग्लिश की. इंग्लिश की.
अच्छा इंग्लिश के, एंड व्हाट अबाउट लॉजिक? लॉजिक तो मैं करता ही गया, 30 days 20 days तक मैं करता ही गया, लाइक उसमें सिलॉगिज्म है, सिलेक्शन क्राइटेरिया है, ओके ओके इम्पोर्टेंट थे, मैं पहले उस पे फोकस कर रहा था। ओके, यस, व्हाट यू थिंक, व्हाट वाज द मिस्टेक यू हैव डन ऑन डी डे? जिस दिन एग्जाम था उस दिन क्या क्या मिस्टेक किया आपने? लाइक मैं बहुत जो फर्स्ट अटेम्प्ट था उसमें मैंने बहुत हरी किया, मतलब जल्दी जल्दी कर रहा था, तो अच्छे से नहीं हो पाया इतना। ओके यस, और जो और मैं मैथ्स भी थोड़ा कम करके गया था, ओके क्योंकि ओके मेन तो वो फर्स्ट टू सेक्शंस थे मेरे। करेक्ट करेक्ट, यस, सो तो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकला कि सेकंड अटेम्प्ट देना पड़ा? फिर सेकंड नहीं, मैंने दो अटेम्प्ट के लिए गया था, तो सेकंड अटेम्प्ट में मैंने ध्यान दिया कि मुझे ज्यादा हरी नहीं करना है, आराम से करना है, तो थोड़ा अच्छा गया था। ओके, तो टू थिंग्स व्हिच आई कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम यू, एक तो मटका नहीं मारना है, प्रिपरेशन जल्दी चालू करनी है, और तीसरी भी चीज जो है कि वो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक एंड पेपर को अटेम्प्ट करने से पहले मॉक लिखना है, सो दैट रियल एग्जाम में वो सारी मिस्टेक्स नहीं करनी अपने, अदरवाइज फिर से वापस है आपको एमपैक का एग्जाम देना पड़ेगा। मॉक से बहुत हेल्प मिलती है। सो हाउ मेनी मॉक टेस्ट यू हैव अपीयर्ड? मैंने अराउंड 10-15 दिए थे। ओके ओके, व्हाट वाज द हाईएस्ट स्कोर इन द मॉक? 120 का था ना? पूछ रहे कि बता रहे? 120 में से आई गॉट 90 शायद था मेरा, लाइक अच्छा 80-90 के आसपास अप्रोक्सीमेट। अच्छा अभी तो याद नहीं है, अभी सिलेक्शन हो गया तो कौन याद रखेगा। ठीक है, सो हाउ इज योर पेरेंट्स फीलिंग विद रिगार्ड्स टू योर सिलेक्शन? भाई सिलेक्शन हो गया तो दे आर हैप्पी, बट दे आर आल्सो कंफ्यूज्ड, लाइक उनको भी पता है मेरे को मुंबई में चाहिए था, तो वही सब सोच रहे अभी। ओके ओके, डोंट वरी, नई मुंबई में तो एडमिशन अपने को लेना ही है, एंड वी हैव टू वेट, अगर यहाँ पे हो गया मुंबई कैंपस, obviously, finally we are happy that we got the NMIMS campus, right? Like सबको नहीं मिलता है, मतलब 3000 में नवी मुंबई में। हाँ सबको भी नहीं मिलता, ये भी बात true है। अच्छा, so anyways, what tips or the suggestion you want to give to upcoming year aspirant जो आगे prepare करने वाले हैं? Tips, I want to give like start early, prepare early, like 2-3 months before तो you have to start. 2-3 months से ज़्यादा पहले 11 से ही चालू कर दो। हाँ, अगर मुंबई कैंपस ही है तो वही जितना पहले हो रहा है उतना पहले चालू कर दो, राइट फिर मॉक पेपर्स दो और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स वगैरह सब अच्छे से करके जाओ बस। एंड यू हैव टू बैलेंस बोथ द थिंग ना, 12th का बोर्ड भी प्रिपेयर करना है और हाँ 12th का भी। यस, तो अर्ली प्रिपरेशन चालू करनी है, यू हैव टू बैलेंस बोथ द एग्जाम्स बेसिकली, सब करना है, 12th का भी करना है, एनपैट भी करना है। करेक्ट करेक्ट, यस ओके, सो वांटेड टू अंडरस्टैंड व्हाट हेल्प you got from the coaching part when you joined Manuver, what was the thing jo aapko nahi pata thi jo coaching join karne ke baad pata chali? Meko pata nahi tha ki ye log har like har topic ka karayenge, meko laga ek do topic hi hoga, maine yahi sochi thi, par har topic ka tha acche se, fir recorded videos the, live lectures the, okay sab, yes maine ko laga nahi tha hoga ye sab, okay okay, so that helped you a lot, yeah bahut, थोड़ा सा और पहले आ गया होता तो शायद मुंबई तो कन्वर्ट हो जाता। हाँ, हो जाता, पर ठीक है, इट्स ओके, गॉट द मुंबई कैंपस एंड जस्ट फील कंप्लायसेंट एंड वेट फॉर द फर्दर रिजल्ट। ठीक है, यस ओके, दैट्स ऑल गाइस, सो सी यू इन द नेक्स्ट पॉडकास्ट, बाय बाय नरेश, या बाय।